अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल कश्मीरी फूडी सिस्टर्स। लेके आई हूँ मैं एक ऐसी चटपटी सी रेसिपी जिसे बनाने के लिए हमें कुछ ही चीज़ों की ज़रूरत है। तो नाजरीन, ये रेसिपी वैसे तो बनाना बहुत ही इजी है और इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे लहसुन, 5 अंडे और तकरीबन आधी बॉल मिर्ची पाउडर। तो नाज़रीन, सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें पहले लहसुन को क्रश करना है, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि लहसुन का हमें पेस्ट नहीं बनाना है बल्कि हल्का सा क्रश करना है। नाज़रीन, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने जो लहसुन है उसका पेस्ट नहीं बनाया है बल्कि हल्का सा क्रश किया है। आपको भी ऐसे ही करना है, आपको भी ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाना है इसका। यहाँ पे अंडे में ब्रेक करके रख रही हूँ एक बाउल में। मैंने जो मिर्ची का पाउडर लिया था उसमें मैं हल्का सा पानी ऐड करूँगी, उसका पेस्ट बनाऊँगी और हल्का हल्का पानी ऐड करती रहूँगी, क्योंकि जितना हम वेट करेंगे इस रेसिपी को बनाने के लिए उतना ये जो चिली पाउडर है ये पानी सोख लेगा। और आपको भी ध्यान रखना है कि अगर आपका चिली पाउडर है वो थोड़ा बहुत उसने पानी सोख लिया है तो आपको इसमें पानी और ऐड करते रहना है। तो नाजरीन, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने कैसा पेस्ट बनाया है इसका। आपको भी बिल्कुल ऐसा ही पेस्ट बनाना है, ना ही ज़्यादा रनी बनाना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा बनाना है, बिल्कुल ऐसा ही पेस्ट बनाना है। तो नाजरीन, यहाँ पे मैंने लिया है तेल 1 बाउल। तेल हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है और अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं चिली पाउडर जिसका हमने पेस्ट बना के रखा था। चिली पाउडर में हमने पानी इसलिए ऐड किया था क्योंकि हमें इस चिली पाउडर को फ्राई करना था, और अगर हम ऐसे ही इसको डालते तो हमारी जो चिली पाउडर है वो जल जाती, इसलिए इसका पेस्ट बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो हमें इस पेस्ट को अच्छे से फ्राई करना है तकरीबन 1-2 मिनट के लिए, और हमें चम्मच को भी चलाते रहना है क्योंकि वरना ये जल जाएगा नीचे से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो चिली पेस्ट था वो बहुत अच्छे से फ्राई हुआ है। यहाँ पे कलर भी थोड़ा बहुत इसका चेंज हुआ है। और अब आई गार्लिक ऐड करने की बारी। हमने इसमें गार्लिक ऐड किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो नाज़रीन, गार्लिक को हम अच्छे से मिक्स करेंगे इस चिली पाउडर के साथ और इसको अच्छे से पकाएंगे, इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और जो ही ये फ्राई होता रहेगा आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी चेंज होता रहेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे। चम्मच हिलाते रहना है ताकि ये जल ना जाए नीचे से। तो नाजरीन, हम इस पेस्ट को तब तक फ्राई करते रहेंगे जब तक ये साइड से तेल ना छोड़े। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो रेसिपी है, हमारा जो पेस्ट है वो बिल्कुल फ्राई हो गया है, क्योंकि यहाँ से ये तेल छोड़ रही है साइड से, आप देख सकते हैं। और नाज़रीन, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है इस रेसिपी से। और अब फाइनली इस रेसिपी में हम ऐड करने वाले हैं अंडे। अंडे जो हमने ऐड किए हैं इस रेसिपी में उन्हें हमें अच्छे से मिलाना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं नाज़रीन। और हमें चम्मच भी हिलाते रहना है क्योंकि हमारी जो रेसिपी है कहीं वो जल ना जाए नीचे से।
तो नाज़रीन, अंडे ऐड करने के बाद जब हमें लगे कि हमारी जो रेसिपी है वो थोड़ी बहुत गाढ़ी हो गई है, तो तब हम इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। और नाज़रीन, नमक आप अपने जायके के मुताबिक इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने 2 चम्मच नमक इसमें ऐड किए हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि अगर आपको लग रहा है कि आपकी जो रेसिपी है वो थोड़ी बहुत ड्राई लग रही है, तो आप इसमें हल्का सा तेल भी ऐड कर सकते हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो रेसिपी है वो अभी थोड़ी बहुत स्टिकी है, दानेदार नहीं है। तो अभी हमें इसे और पकाना है और फ्राई करना है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो रेसिपी है बिल्कुल तैयार है और बिल्कुल बहुत ही दानेदार है, स्टिकी नहीं है और साइड से भी हल्का सा तेल छोड़ रही है। इसका मतलब यही है कि हमारी रेसिपी जो है वो तैयार है, हमें इसे और फ्राई नहीं करना है। तो नाज़रीन, ये थी मेरी आज की रेसिपी। आई होप कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और आप ज़रूर से इसको घर में ट्राई करेंगे, बनाएंगे। और ये रेसिपी जो है वो विंटर्स में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि विंटर्स में बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम भी होता है, खांसी होती है और ये रेसिपी उसके लिए बहुत कारआमद है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, मेरे वीडियोज़ को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।